दर्जा हरारत के उतार चढ़ाव के बायस बाज़ औक़ात परिंदों में फ्लू, नज़ला, बुखार या खांसी की शिकायत दिखाई देती हैं। इस तरह की सूरत हाल में कोल्ड्रेक्स सिरप इस्तेमाल करवाने से परिंदों को बिला ताहीर सेहतियाब किया जा सकता है। इस सिरप में पैरास्टामोल, डेक्स्ट्रोमेथार्फिन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरफेनामिन मैलिएट शामिल हैं। आपके परिंदे 8 घंटों में 2 लीटर पानी पीते हैं तो इसमें 1 चम्मच कोल्ड्रेक्स सिरप अच्छी तरह से मिक्स करके फ्लाक को पिलाएं। यानी अगर 8 घंटों में 1 लीटर पानी इस्तेमाल होगा तो आधा चम्मच कोल्ड्रेक्स सिरप मिक्स करें। लगातार 5 दिनों तक इसी तरतीब से दवा को ताज़ा साफ पानी में शामिल करके फ्लाक को दें।